बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। सो क्लास, दिस इज़ आवर लेक्चर नंबर 7 ऑन द चैप्टर नंबर 14 इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म एंड इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन। एंड इन दिस लेक्चर आई एम गोइंग टू डिस्कस और सॉल्व द प्रॉब्लम्स ऑन द मोशनल EMF एंड इट्स ऑल्सो द फिनोमेना ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन। And I am going to solve all BIE ke past problems on this topic. So these are the few problems which I am going to solve in this chapter or discuss in this chapter. There are almost 38 problems in this chapter. It contains many topics on the force on a current carrying coil, torque on a current carrying coil and the motion of a charge particle in the field, Ampere's law, solenoid, and then this chapter contains the numericals of the toroid, mutual induction, self induction, motional EMF and the alternating generator. Few more problems and the last topic which is remaining is So the last topic of this chapter is transformer. So it contains almost 38 problems. So in this lecture, lecture number 7, these are the problems which I am going to solve on the motional EMF. It has only two problems over there. Okay. And first of all, I am going to discuss their formula which I am going to use in this topic or in this lecture. So first of all, you need to know that our earth is also a magnet and it has also a magnetic field over there. ये भी देखें, आप इस डायग्राम में आपको अर्थ नज़र आ रही है। अर्थ की मैग्नेटिक फील्ड है, अर्थ का एक जोग्राफिकल नॉर्थ पोल है और एक उसका मैग्नेटिक नॉर्थ पोल है। तो यहाँ पे न्यूमेरिकल्स में बताया जाएगा कि अगर एक प्लेन फ्लाई कर रहा है तो उसमें भी आपको इंड्यूस EMF मिलेगा, क्योंकि जब प्लेन फ्लाई करता है तो मैग्नेटिक फील्ड को एक कंडक्टर डिस्टर्ब करता हुआ जाता है या काटता हुआ जाता है। अल्टीमेटली उसके कंडक्टर में या उसके विंग्स में मैग्नेटिक फ्लक्स का चेंज आता है तो उसमें माइन्यूट सा EMF बनता है, उसी को हम मोशनल EMF कहते हैं। So the equation of induced or motional EMF in an electromagnetic induction. So this is the basic diagram where you can see that the cross represent the magnetic field inside into the page, and here you have a conductor of length L and which is placed perpendicular in that magnetic field. And if we drag this conductor perpendicularly with velocity V in the direction of applied force, then this conductor will experience a magnetic force inside the their positive charge will move upward and their negative charge move downward, and the positive and negative charge both are accumulate at the ends of that conductor, and this conductor will act as a battery or source. तो जब हम एक कंडक्टर को मैग्नेटिक फील्ड में मूव करते हैं, ड्रैग करते हैं, तो होता क्या है कि उसमें मैग्नेटिक फोर्स पैदा होती है जिसकी वजह से पॉजिटिव चार्ज जो है अपवर्ड मूव करता है, या जो भी उसकी ओरिएंटेशन उसके हिसाब से राइट हैंड रूल की मदद से हम इसको फाइंड आउट करते हैं। ओके, और नेगेटिव चार्ज जो है वो डाउनवर्ड एक्युमुलेट हो जाते हैं। तो अगर हम इस कंडक्टर के एंड्स को जॉइन कर दें या कनेक्ट कर दें किसी बल्ब से तो वो बल्ब ग्लो करने लगेगा, लेकिन जब तक हम इस कंडक्टर को फ्लक्स में फील्ड में घुमाते रहेंगे, मूव करते रहेंगे, जैसे ही हम कंडक्टर को स्टॉप करेंगे EMF भी ज़ीरो हो जाएगा और करंट भी ज़ीरो हो जाएगा। सो द फॉर्मूला ऑफ दिस इंड्यूस और मोशनल EMF इज V इज इक्वल टू VBL साइन थीटा। ये कैपिटल V जो है ये EMF को या पोटेंशियल डिफरेंस को रिप्रेजेंट कर रहा है। स्मॉल V इज़ द वेलोसिटी ऑफ अ कंडक्टर, B इज़ द मैग्नेटिक फील्ड
L is the length of a conductor and theta is the angle between velocity and magnetic field. Small v is the velocity of a conductor or a coil, B is the magnetic field intensity, L is the length of a conductor and theta is the angle between velocity and magnetic field. Okay, now let's move towards the problems. So this is problem number 29 of this chapter, and has come in 1986. So इसके मोशनल ईएमएफ के न्यूमेरिकल्स में एक तो ये प्रॉब्लम होगी आपको कि इसमें आपको वो एग्ज़ाम में न्यूमेरिकल में ईएमएफ का वर्ड यूज़ होगा या पोटेंशियल डिफरेंस का वर्ड यूज़ होगा, और ये नहीं कहा जाएगा ऐसे सेल्फ इंडक्शन के न्यूमेरिकल में सेल्फ इंडक्शन का वर्ड आ रहा होता है, मोशनल ईएमएफ के न्यूमेरिकल में मोशनल ईएमएफ, म्यूचुअल इंडक्शन के न्यूमेरिकल में म्यूचुअल इंडक्शन का वर्ड आ रहा होता है, लेकिन मोशनल ईएमएफ में सिर्फ ऐसा होगा कि कोई कंडक्टर, कोई गाड़ी, कोई ट्रेन, कोई हेलीकॉप्टर या कोई प्लेन मूव कर रहा है और उसके अक्रॉस कोई अर्थ की मैग्नेटिक फील्ड या किसी भी प्लैनेट की मैग्नेटिक फील्ड के अक्रॉस वो ट्रैवल कर रहा है, तो जाहिर सी बात है जब वो मैग्नेटिक फील्ड को क्रॉस करता हुआ, चीरता हुआ, काटता हुआ जाएगा तो फिर उसका फ्लक्स चेंज आएगा, और जब मैग्नेटिक फील्ड का फ्लक्स चेंज आता है तो ईएमएफ बनता है, और वो ईएमएफ यहाँ पर मोशनल ईएमएफ कहा जाएगा। ओके, तो यहाँ पर कह रहे हैं एक ट्रेन है जो मूव कर रही है डायरेक्टली फ्रॉम साउथ विथ यूनिफॉर्म स्पीड और 10 मीटर पर सेकंड से मूव कर रही है। इफ़ द वर्टिकल कंपोनेंट, वर्टिकल कंपोनेंट्स मीन बी वाई या फिर बी साइन थीटा ऑफ द मैग्नेटिक फील्ड ऑफ इंडक्शन, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, यानी यहाँ पे आपको बी साइन थीटा पूरी वैल्यू गिवन है, सिर्फ बी मैग्नेटिक फील्ड गिवन नहीं है, मैग्नेटिक फील्ड का वर्टिकल कॉम्पोनेंट यानी कि बी वाई, जैसे हॉरिजॉन्टल को हम बी एक्स कहते हैं, तो यहाँ पर बी वाई बी साइन थीटा आपको गिवन है। ओके, आपने कंप्यूट करना है इंड्यूस ईएमएफ ऑफ इन एन एक्सल 1.2 मीटर लॉन्ग, सो दिस इज द आंसर ऑफ दिस न्यूमेरिकल। फर्स्ट ऑफ ऑल सी इट्स डायग्राम, सो दिस इज डायग्राम ऑफ दिस न्यूमेरिकल, एक ट्रेन मूव कर रही है, मान लीजिए ये मैग्नेटिक फील्ड है, इस तरह से मैग्नेटिक फील्ड अर्थ की जो है गुजर रही है, पास आउट हो रही है। अब हम इस फील्ड के वैक्टर यानी कि इस वैक्टर बी को हम रिजॉल्व कर लेंगे एक्स और वाई कॉम्पोनेंट में, ये मैग्नेटिक फील्ड बी का वेक्टर डाउनवर्ड है मिसाल के तौर पे, तो अगर हम इसको रिजॉल्व करें, इसका हमें एक ये वाई कंपोनेंट मिल गया और ये मिल गया एक्स कंपोनेंट। ओके, तो हमें यहाँ पे वाई कंपोनेंट गिवन है मैग्नेटिक फील्ड का, तो ये इसकी डायग्राम है, इससे आपको एक अंदाज़ा होगा कि हो क्या रहा है कि अर्थ की मैग्नेटिक फील्ड को एक ट्रेन जो है वो कट करती हुई जा रही है। अब आपने उसके एक्सल में कितना ईएमएफ जनरेट होगा या उसकी बोगीज हैं उसके एंड्स में कितना ईएमएफ जनरेट होगा ये फाइंड आउट करना है। ओके, नाउ इन दिस सॉल्यूशन लेट वी इज द 10 मीटर पर सेकंड, वेलोसिटी आपको 10 मीटर पर सेकंड गिवन है, बी वाई और वर्टिकल कॉम्पोनेंट बी साइन थीटा 5.4 एक्सपोनेंट माइनस 5 टेस्ला गिवन है, ईएमएफ आपको मालूम करना है, तो यकीनन ये इमोशनल ईएमएफ है, ये आपको पहचानना होगा खुद ही न्यूमेरिकल में, अदरवाइज मैग्नेटिक फील्ड भी आ रही है, ईएमएफ भी आ रहा है, तो ये हम कौन सा फॉर्मूला लगाएं, हमारे पास सिर्फ एक ही वेलोसिटी वाले फॉर्मूला तो एक ही है जिसमें वेलोसिटी का जिक्र आ रहा हो। सो एल इज 1.2 मीटर, नाउ इन द सॉल्यूशन for induced EMF, for the motional EMF, so equation of the motional EMF, you know V is equal to VB L sin theta, so V is 10, B sin theta is 5.4 exponent minus 5 and L is 1.2, by placing their values you will get your answer 6.5 exponent minus 4 volts, so itna minute sa aapke paas EMF yahan par 65 मिली वोल्ट्स का ईएमएफ इसके एंड्स पे जनरेट होगा, जो कि कोई हार्मफुल नहीं है, कोई नुकसानदेह नहीं है। ओके, नोट डाउन इट केयरफुली। एक और अहम बात कि इमोशनल ईएमएफ में दोबारा बता रहा हूँ कि आपको खुद पहचानना होगा कि न्यूमेरिकल इमोशनल ईएमएफ का है या नहीं, तो सेल्फ इंडक्शन, म्यूचुअल इंडक्शन जितने भी टॉपिक्स हैं इसी जनरेटर सब में टॉपिक का नाम आ रहा होता है, इमोशनल ईएमएफ में नाम नहीं आ रहा होता, बस डायरेक्ट वो कहते हैं कंप्यूटेड ईएमएफ, और कोई कंडक्टर मैग्नेटिक फील्ड को काटता हुआ वेलोसिटी से मूव कर रहा है, तो देन यू हैव टू रिकॉग्नाइज दिस टाइप ऑफ न्यूमेरिकल।
Okay, now problem number 13. In this numerical, an aeroplane is flying in a region where the vertical component of Earth's magnetic field is, again, vertical component of Earth's magnetic field, 3.2 x 10 minus 4 Tesla. If the wingspan of aeroplane is 15 meter, its velocity is 360 km per hour. Find the potential difference between the tips of the wing and aeroplane. Okay. Okay, now let's first see the diagram. Here you have a magnetic field of Earth and a plane is moving or cutting the magnetic field. एक plane move कर रहा है जो कि Earth की magnetic field को जो है वो cut करता हुआ गुजर रहा है. तो यकीनन यहाँ पे flux का change आएगा, magnetic field को वो चीरता हुआ जा रहा है. तो उसके plane के जो wings हैं उनके ends पर क्या generate होगा? एक small सा EMF induce होगा जिसको हम motional EMF कहेंगे, क्योंकि conductor magnetic field को cut करता हुआ जा रहा है. Now first of all in the data, so b sin theta is 3 exponent, or b vertical component b sin theta aapko 3.2 exponent minus 4 tesla given hai. Length of the wings jo hain dono wings ki 50 meter hai, velocity 360 km per hour hai, isko meter per second mein convert karna hoga, multiply by 1000 divided by 60 into 60 minute and second, you will get 10 meter per second, and emf is equal to question mark. So in the solution using equation of motional EMF, V is equal to, or xi is equal to BBL sin theta, by placing their values you will get your answer 1.6 volts. Okay, so it's a very simple numerical, but you have to recognize that it's a numerical of the motional EMF, because motional EMF ka zikr nahi hota numerical mein. Just they said find its EMF or potential difference when a conductor is cutting any magnetic field. Okay class, so this is the end of the lecture number 7, and lecture number 8 I am going to discuss in next lecture. I will discuss the problems of the AC generator, and then we have a last lecture on the transformer. If you have any query or problem, you can ask me on my email. Okay class, thank you. I hope you will get it. Allah Hafiz.